आई कम इन सर। क्यों रे, इतने दिन से कहाँ था रे तू? सर मैं जग्गा के गाँव गया था। हाँ तो जग्गा कहाँ है? सर वो भी आता ही होगा 1-2 दिन में। हाँ चल जगह पे बैठ। अरे छप्पन कहाँ गया था तू? अरे मैं तो शादी में गया था, मस्त गुलाब जामुन खा रहा था मैं वहाँ। क्यों रे छप्पन, तूने खाया था ना मेरा गुलाब जामुन शादी में? नहीं सर, मैंने कोई गुलाब जामुन नहीं खाया। अबे तूने खाया था, मुझे सब पता है। अरे मैंने नहीं खाया सर, आपके पास क्या सबूत है? बंको। हाँ सर। तुझे पता है ना मेरा गुलाब जामुन किसने खाया? हाँ सर। बता इसको। रुक तेरे को बताते। तू तो गया बेटे, तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। अरे नहीं। क्यों बे साले? लाइव बोले।